सीधा बैठो, बिल्कुल सीधा बैठो। गहरी सांस छोड़िए, फिर से गहरी सांस छोड़ दो। गर्दन की दिक्कत कब से है तुम्हारे? एक महीना हो गया। पढ़ने लिखने में दिक्कत होता है? पढ़ने लिखने में होता है दिक्कत। ज्यादा देर पढ़ने में दिक्कत होने लगता है। गहरी सांस लो, छोड़ो। अभी कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। देखो गर्दन मुड़ा के देखो। अभी दर्द है? नहीं। नीचे झुकाओ। अभी नीचे में जो यहाँ पे हो रहा था अभी है दर्द? नहीं। पीछे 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 पीछे। अभी पीछे में कैसा है? पहले से कम लग रहा है। इधर देखो, इधर मुड़ाओ। इधर में कोई दिक्कत नहीं। इधर मुड़ाओ। अभी सही है? सही है। अब ये आप सीधे बैठा करेंगे, ठीक है? ऐसे झुक के नहीं बैठोगे। पढ़ना है तो सीधे बैठ के पढ़ोगे। टेबल चेयर पे पढ़ो आराम से, ऐसे लॉक करो। लॉक करो। गहरी सांस लो, छोड़िए। ओके। अभी थोड़ा ऐसे मूवमेंट करो, इधर उधर मूवमेंट करो। अभी कैसा बॉडी? थोड़ा सा चल के आओ, सीधा चला करो थोड़ा सा, सीने को तान के ऐसे करो। अच्छा लग रहा है। झुका हुआ रखता है, ऐसे करो। छोड़ो। गहरी सांस छोड़ो। ठीक है, अभी लेटो। पैर को ऐसे फोल्ड करो, थोड़ा सा ऐसे ऐसे मोड़ो। ऐसे मोड़ो। गहरी सांस छोड़ो। दोनों करते रहो। गर्दन को सीधा करो। गहरी सांस लो, छोड़ो। गहरी सांस छोड़ो, फिर से गहरी सांस छोड़िए। अभी इधर उधर देखो, कोई दिक्कत लग रहा? उसके बाद ऐसे नहीं उठेंगे, जब भी उठोगे करवट लेके उठो। राइट, ऐसे उठा करो और सीधे बैठा करो। ये पोस्चर मेंटेन है, ठीक है? अब देखो गर्दन में कोई दिक्कत नहीं, अभी बिल्कुल फ्री है। ऐसे घुमाओ, गोल गोल घुमाओ ऐसे। गुड। इधर पीछे से ऐसे लेके जाओ,
नो नो, ऐसे ऐसे ऐसे, मतलब क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। हाँ, अब दूसरी तरफ, दूसरी साइड। अभी कहीं में कोई दिक्कत? बिल्कुल आराम लग रहा है पहले से? ठीक। तो इनको काफी दिन से गर्दन का दिक्कत था, पढ़ने लिखने या कोई काम करने में आपको दर्द होने लगता था ना? हाँ। तो अभी इनका जो बोन का प्रॉब्लम था वो सेट हो चुका है, तो अभी इनका नर्व फ्री हो चुका है, तो इनका जो पेन था, जो कंप्रेशन का पेन था, वो खत्म हो चुका है। ठीक है, गहरी सांस लेंगे, छोड़िए, फिर से गहरी सांस, छोड़िए। ठीक है अरुण जी, ओके।